एक भालू और उसका बच्चा एक किताब पढ़ रहे हैं, एक शांत क्षण का आनंद ले रहे हैं। भालू को कहानी में खोया हुआ देखते हुए उसका बच्चा उत्सुकता से उनकी हर गतिविधि का अनुसरण कर रहा है। बच्चा भालू सुनने में लगनशील है और वह अपने मम्मी के पास और भी घुसने की कोशिश कर रहा है ताकि कहानी का हर विवरण देख सके। कहानी में डूबे हुए भालू के बच्चे का चेहरा खुशी से चमक रहा है, जैसे वह हर शब्द को अपने दिल में बसा